પ્રધાનમંત્રી નરેન્દ્ર મોદીના ગુજરાત પ્રવાસનો આજે બીજો દિવસ છે જ્યાં તેઓ પહોંચી ચૂક્યા છે પ્રધાનમંત્રી નરેન્દ્ર મોદી જો હસલપુર માં મારુતિ સુઝુકી ના પ્લાન્ટ માં નવા ઇવી યુનિટ ની શરૂઆત કરાવશે મારુતિ વિટારા ઇલેક્ટ્રિક કાર ને ફ્લેગ ઓફ કરાવશે પ્રધાનમંત્રી નરેન્દ્ર મોદી જેઓ અત્યારે દ્રશ્યમાન થઈ રહ્યા છે ઇલેક્ટ્રિક કાર જાપાન સહિત 100 થી વધુ દેશો માં નિકાસ કરવામાં આવશે સાથે જ બેટરીનાનું ઉદઘાટનમાં પણ તેઓ જોડાશે પ્રધાનમંત્રી નરેન્દ્ર મોદી જેઓ હાંસલપુર સ્થિત મારુતિ સુઝુકી કંપનીની પહેલી ઇલેક્ટ્રિક કાર મારુતિ ઈ વિટારાને લોન્ચ કરશે બેટરી પ્લાન્ટનું પણ ઉદ્ઘાટન કરવામાં આવશે ભારતમાં બનેલી પહેલી મારુતિ સુઝુકી આ પહેલી ઇલેક્ટ્રિક કાર જેનું ઉદ્ઘાટન કરવામાં આવ્યું એકસોથી વધુ દેશોમાં નિકાસ કરવામાં આવશે ઇલેક્ટ્રિક કારની કાર સિંગલ ચાર્જમાં 500 કિલોમીટર ચાલશે પ્લાન્ટ નું પર તેમણે નિરીક્ષણ કર્યું પ્લાન્ટ માં નિરીક્ષણ માટે પહોંચા પ્રધાનમંત્રી નરેન્દ્ર મોદી જે મારુતિ સુઝુકી નો પ્લાન્ટ હાસલપુર સ્થિત કંપની ઇલેક્ટ્રિક કાર પહેલી જે ને ફ્લેગ ઓફ કરાવવામાં આવે મારુતિ કંપનીની મારુતિ સુઝુકી ની આ પહેલી ઇલેક્ટ્રિક કાર છે જાપાન સહિત 100 થી વધુ દેશોમાં આ ઇલેક્ટ્રિક કાર ની નિકાસ કરવામાં આવશે ઓટોમોબાઈલ હબ બનવા તરફ આગળ જઈ રહ્યું છે ગુજરાત તેનું પહેલું મોટું પગલું મારુતિ સુઝુકી કંપનીની પહેલી ઇલેક્ટ્રિક કાર લોન્ચ કરવામાં આવી આ પહેલા જાન્યુઆરીમાં મારુતિ સુઝુકી ઇન્ડિયા ગ્લોબલ મોબિલિટી એક્સપો બે હજાર પચીસમાં પહેલી ઇલેક્ટ્રિક કાર ઈ વિટારા રજૂ કરી હતી આ કારને બે બેટરી પેક વિકલ્પો સાથે રજૂ કરવામાં આવી ઓગણપચાસ કિલોમીટર અને એકસઠ કિલોમીટર બેટરી પેકનો સમાવેશ કંપનીનો દાવો છે કે એક વખત ફૂલ ચાર્જ થયા પછી પાંચસો કિલોમીટરથી વધુ ચાલશે ઈ વિટારા જેને લોન્ચ કરવામાં આવી લંબાઈ પહોળાઈ ઊંચાઈની સાથે તમામ માહિતી સાથે આ કારને લોન્ચ કરવામાં આવી મારુતિ ઈ વિટારા જે સમય હાઈ પાવર મોટર સાથે 61 બેટરી પેક ધરાવતા મોડેલની કિંમત 25 લાખ રૂપિયા છે બેઝિક ઈ વિટારાની કિંમત 20 લાખ રૂપિયા થી શરૂ થઈ શકે છે طریقے سے આગળ વધા રહે છે ઓર યે ઈ વિટારા કેવલ ભારત મે નહીં બલ્કે 100 દેશો મે इसका जो है भेजा जाएगा एक्सपोर्ट किया जाएगा और ये बड़ी उपलब्धि भारत की है साथ में लिथियम आयन बैटरी की अगर बात की जाए तो वो भी एक महत्वपूर्ण कदम होने वाला है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब गुजरात के महसाणा में इस समय मौजूद है और जिन वाहनों को झंडी दिखा रहे हैं कहा जा सकता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भविष्य के भारत को एक तरीके से नई दिशा देते हुए नजर आ रहे हैं ग्रीन एनर्जी की बात की जाए और जिस तरीके से पर्यावरण को लेकर हाँ दुनिया भर की चिंताएं हैं उन चिंताओं के बीच इलेक्ट्रिक व्हीकल एक बड़ा ऑप्शन निकलकर सामने आया उसमें भारत की निर, आत्मनिर्भरता ये दिखलाती है कि हम हमारी जो दिशा है वो बेहद सटीक है और भविष्य में दुनिया के लिए भारत एक तरीके से प्रेरणा का काम करेगा और सबसे बड़ी बात है मेक इन इंडिया फॉर वर्ल्ड एक स्लोगन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा दिया गया था जो कि साफ तौर पर नजर आ रहा है यहाँ पर गुजरात के मेहसाणा में जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को हरी झंडी दे रहे हैं इसके साथ ही निशांत अगर हम देखें तो आर्थिक विकास के नजरिए से भी काफी फायदेमंद है ये क्योंकि इससे रोजगार भी बढ़ेगा आत्मनिर्भरता भी बढ़ेगी और क्योंकि भारत पहले आयात करता था लेकिन अब निर्यात भी भारत करता हुआ नजर आ रहा है निशांत देखिए बिल्कुल पर्यावरण तो एक आ, उसका कॉन्सेप्ट है ही साथ में अर्थव्यवस्था का मजबूत होना क्योंकि जब ई विटारा यहाँ बननी शुरू होगी उसके बाद कहीं ना कहीं दूसरी कंपनीज के लिए भी रास्ते खुलेंगे और भारत में इस समय जो वैश्विक एक तरीके से बाजारों का टकराव है ऐसे में दुनिया को अपने हितों के लिए भारत एक बेहतर मार्केट नजर आता है क्योंकि यहाँ कंज्यूमर भी है और साथ में भारत से वो कहीं अगर बाहर उनको एक्सपोर्ट करना है तो आसानी भी रहेगी ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में जिस तरीके से पिछले कुछ सालों में सरकार ने काम किया है उसका असर जो है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर दिखाई दे रहा है तो ए, पहले ही जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गुजरात के मुख्यमंत्री थे तब वो मारुति को यहाँ पर लेकर आए और तब से लेके आज तक यहाँ अगर बात की जाए महसाणा जिले की तो कई लोगों को रोजगार मिला भारत के कई लोगों को रोजगार मिला और अब जब मारुति में एक नया ईवी प्लांट का उद्घाटन हो रहा है ईवी गाड़ियां जिनको प्रधानमंत्री हरी झंडी दिखा रहे थे तो ये कहा जा सकता है कि भविष्य में और ज्यादा यहाँ पर रोजगार की संभावनाएं बनेंगी और सबसे बड़ी बात है कि हम यहाँ से सौ देशों को एक्सपोर्ट करेंगे जब गाड़ियां तो उसका भी एक फायदा होगा और अच्छा खासा जो अर्थव्यवस्था को मजबूती मिलेगी वो इस पूरे कदम से मिलेगी इसी तरीके से लिथियम आयन बैटरी दुनिया भर में उसकी बहुत ज्यादा डिमांड है और खासकर इलेक्ट्रिक व्हीकल की बात करें या इस तरीके की एनर्जी की बात करें तो हर जगह उसके डिमांड की जाती है उसका भी फायदा जो है हमें सीधे तौर पर मिलते हुए दिखाई देगा इसके साथ ही आ, अगर हम देखें पर्यावरण की जैसा कि आपने जिक्र भी किया तो पर्यावरण पर भी इसका सकारात्मक प्रभाव पड़ेगा क्योंकि इन गाड़ियों की वजह से जो कार्बन उत्सर्जन है उसमें कमी होगी और साथ ही इलेक्ट्रिक वाहनों को भी आगे आने वाले समय में और ज्यादा बढ़ावा मिलता हुआ नजर आएगा अभी शुरुआत अहमदाबाद से है लेकिन उसके बाद में भारत के जो अन्य जगह है वहां पर भी इनका निर्माण होना है देखिए बिल्कुल एक शुरुआत होती है और आज मील का पत्थर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा यहाँ पर स्थापित कर दिया गया है और भारत सरकार की अगर बात करें तो लगातार जो इलेक्ट्रिक व्हीकल है इस पर भारत सरकार का जोर है ट्रांसपोर्टेशन पर जोर है और हमने कुछ दिनों पहले देखा था कि केंद्र सरकार ने सभी राज्य सरकारों को इलेक्ट्रिक बसें भेंट की थी और अब राज्य सरकारें उनको अपने राज्यों में चला भी नहीं है तो ये दिखलाता है कि सरकार का विजन क्या है और इस विजन से एक तो अर्थव्यवस्था का फायदा है कि पेट्रोल डीजल पर कम से कम हम लोग निर्भर होंगे दूसरा अगर बात की जाए तो कार्बन इमिशन कम होगा और कार्बन इमिशन कम होगा पर्यावरण बेहतर रहेगा लोगों के स्वास्थ्य पर इसका असर पड़ेगा और जो एक चिंता है कुछ राज्यों की जहां पर पर्यावरण प्रदूषण खासकर एयर क्वालिटी इंडेक्स को लेकर हमेशा चेताया जाता है वहां परिस्थिति बेहतर होंगी तो स्वास्थ्य पर खर्चा कम होगा लोगों का इलाज में जो अधिक पैसा लगता है वो कम होगा तो कई सारी चीजों का फायदा साफ तौर पर होगा और उसकी जो शुरुआत है आज गुजरात के मेहसाणा से हमें देखने को मिल रही है निशान अगर बात करें इस प्लांट की तो इसकी भी अपने आप तो प्रधानमंत्री नरेंद्र नर मोदी जमने लीली झंडी आपी ई विटारा ने जे जो मारुति सुजुकी कंपनी ने पहली इलेक्ट्रिक कार है जो पर्यावरण दूषण है ये ओछू थे साथ आर्थिक लेवल पर, पर फायदो थी रहें રોજગારી મળી રહેશે આ તમામ પાસાઓને જોતા તેને ખૂબ જ પોઝિટિવ અને સબળ પાસું માનવામાં આવી રહ્યું છે જે મારુતિ સુઝુકી કંપનીની પહેલી ઈ વિટારાજ લોન્ચ કરવામાં આવે